ये है ट्रांसफॉर्मर जो कि फ़िलहाल कनेक्टेड है मेन सप्लाई पे। अब इसके अंदर बिजली है भी या नहीं, ये चेक करने के लिए मैं यूज़ करूँगा इस इंडिकेटर के बल्ब का, जिसे मैं अभी अभी किसी की बाइक में से तोड़ के लाया हूँ। लेकिन तुम ऐसी गलती मत करना, दुनिया साली बहुत जालिम है, कूटने के बाद इलाज के पैसे भी नहीं देते। तो मैंने क्या किया है, इस इंडिकेटर का जो एक वायर है उसे पहले से यहाँ पे ट्रांसफार्मर पे जोड़ लिया है, जैसा कि देख सकते हो। और यहाँ पे ये है इसका दूसरा वायर, इसको यहाँ पे हम लगा के देखते हैं। तो यहाँ पे जल रहा है, इसका मतलब हमारे ट्रांसफार्मर में पावर है, ठीक। लेकिन फ़िलहाल तुम्हें इसमें से कोई भी आवाज़ नहीं आ रही होगी, जैसा कि तुम्हें सुनाई दे रहा होगा। इसमें से अभी कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। क्यों? क्योंकि जैसा मैंने अभी बताया, ये कनेक्टेड है मेन सप्लाई पे। अब इसको मैं कनेक्ट करूँगा इन्वर्टर पे, उसके बाद देखते हैं। तो अब ये कनेक्ट हो चुका है इन्वर्टर पे। अब मैं इसका स्विच ऑन करता हूँ। तो जैसा कि तुम सुन सकते हो, इसमें से फ़िलहाल कितनी तेज़ आवाज़ आ रही है इन्वर्टर पे चलने के बाद, जबकि जो हमारी मेन सप्लाई थी उसमें से ज़रा भी आवाज़ नहीं आ रही थी। चाहो तो तुम देख सकते हो, ये फ़िलहाल ऑन है। यही होता है पंखे और दूसरी मोटर्स के साथ, और इसी के पीछे की वजह तुम आज जानोगे इस वीडियो में। तो चालू करते हैं फिर। अब पहले तो ये जान लो कि हमारे डिवाइस सिर्फ इन्वर्टर पे ऐसी आवाज़ नहीं निकालते हैं, बल्कि जो हमारी नॉर्मल सप्लाई होती है उस पर भी वे ऐसी आवाज़ निकालते रहते हैं। हालांकि हमारे घर में जो डिवाइस है उनकी आवाज़ काफ़ी कम रहती है, जो कि हमें सुनाई नहीं देती। लेकिन अगर तुम कभी किसी डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर के आसपास से गुजरोगे तो वो जो है काफ़ी तेज़ आवाज़ करता रहता है, जबकि वो किसी इन्वर्टर पे नहीं चलता, बल्कि नॉर्मल सप्लाई पे चलता है। तो पहले समझो कि आखिर हमारे डिवाइस ऐसी आवाज़ निकालते क्यों हैं, फिर समझना कि आखिर इन्वर्टर पे इतनी तेज़ क्यों निकालते हैं। तो फिर चाहे मोटर हो चाहे ट्रांसफार्मर हो, ये काम करते हैं मैग्नेटिक फील्ड पे, और हम यूज़ करते हैं इनमें एसी करंट का, यानी ऐसा करंट जो कि बार बार अपनी डायरेक्शन को चेंज करता रहता है। अब जो मैग्नेटिक फील्ड है वो डायरेक्टली डिपेंड करता है करंट पे, मतलब जैसे जैसे करंट चेंज होगा ठीक वैसे ही मैग्नेटिक फील्ड भी चेंज होगा। तो यहाँ पे जैसे जैसे करंट की डायरेक्शन चेंज होती रहती है, ठीक वैसे ही मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन भी बदलती रहती है। अब करंट की जो डायरेक्शन है वो 1 सेकंड में अगर 100 बार चेंज हो रही है, तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन भी 1 सेकंड में 100 बार ही चेंज होगी। अब इन मशीन्स के कोर्स को बनाने के लिए हम यूज़ करते हैं लोहे का। क्यों? क्योंकि लोहा मैग्नेटिक फील्ड का काफ़ी अच्छा कंडक्टर है, यानी कि लोहे के अंदर से मैग्नेटिक फील्ड काफ़ी अच्छे से पास हो सकता है। और यहाँ पे लोहा भी ऐसे नहीं कि कोई बहुत ही मोटा तगड़ा लोहे का टुकड़ा लिया और उसके ऊपर तांबे को लपेट दिया, यानी कि वाइंडिंग कर दी, बल्कि यहाँ पे हम यूज़ करते हैं लोहे की बहुत सारी शीट्स का, यानी कि पत्तियों का। हम बहुत सारी लोहे की शीट्स को एक साथ जोड़ते हैं और उससे मोटर या ट्रांसफार्मर के कोर्स बनाते हैं, ताकि यहाँ पे जो एडी करंट का लॉस है वो कम हो सके। एडी करंट वो करंट है जो कि बनता है चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड की वजह से किसी भी लोहे के कोर के अंदर। तो ये जो लॉस होता है ये हमारी काफ़ी सारी एनर्जी वेस्ट करता है। तो हम यहाँ पे एक मोटा टुकड़ा लोहे का इस्तेमाल ना करके यूज़ करते हैं शीट्स का, क्योंकि इन शीट्स को यूज़ करने से इस करंट की जो वैल्यू है वो काफ़ी कम हो जाती है। और ये जो आवाज़ होती है जिसको हम बोलते हैं हमिंग नॉइस, ये होती है इन्हीं पत्तियों के कंपन करने की वजह से, यानी कि वाइब्रेशन की वजह से। अब ये कंपन क्यों करती है? तो ये कंपन करती है चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड की वजह से। यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड है वो करंट के साथ चेंज हो रहा है, और करंट बहुत ही तेज़ी से चेंज होता है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड भी बहुत ही तेज़ी से बार बार अपनी डायरेक्शन को चेंज करता है, जिसकी वजह से पत्तियाँ भी जो है बार बार अपनी जगह पे वाइब्रेशन करना शुरू कर देती हैं, क्योंकि ये बार बार मैग्नेटाइज डीमैग्नेटाइज और फिर उल्टी डायरेक्शन में मैग्नेटाइज हो रही है। यहाँ पे जैसे जैसे मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता है वैसे वैसे ये पत्तियाँ आगे पीछे वाइब्रेशन करती हैं। तो हर एक एसी मशीन के अंदर जो वाइब्रेशन है वो इन्हीं पत्तियों की वजह से होती है, इन्हीं कोर्स की वजह से होती है। तो ये जो मशीन्स हैं एसी मशीन्स, इन्हीं में आवाज़ देखने को मिलती है। तो जहाँ भी एसी सप्लाई का यूज़ होगा वहाँ पे आवाज़ ज़रूर आएगी। अब सोचने वाली बात यह है कि जो हमारी मेन सप्लाई है वहाँ से भी एसी आता है, और जो हमारा इन्वर्टर है वहाँ से भी एसी आता है। तो आखिर इन्वर्टर वाले एसी में ऐसा क्या है कि उससे इतनी तेज़ आवाज़ पैदा होती है मुकाबले हमारे नॉर्मल एसी के? तो इसके पीछे की वजह है एसी वेवफॉर्म का नेचर। एसी वेवफॉर्म जो है कई प्रकार की हो सकती है। एक होती है तुम्हारी साइन वेव, जो कि नॉर्मली हमारे घर में आती है। उसके अलावा एक होती है ट्रायंगुलर वेव, जो कि कुछ कुछ ऐसी तिकोनी दिखती है। उसके अलावा एक होती है सातूत वेव, यानी कि आरी के दांत जैसी वेव, जो कि ऐसी दिखती है। और एक होती है हमारी स्क्वायर वेव, जो कि हमारे इन्वर्टर में से निकलती है।
यानी कि ये हमारी नॉर्मल सप्लाई है और ये है हमारा इन्वर्टर की सप्लाई। तो ज़्यादा आवाज़ तब पैदा होती है जब हम अपने उपकरणों को साइन वेव की जगह स्क्वायर वेव का इनपुट देना शुरू कर दें। अब आखिर स्क्वायर वेव में ऐसा क्या है जो कि इतनी ज़्यादा आवाज़ पैदा करती है? तो इसकी वजह है इसके मैग्नीट्यूड का अचानक से चेंज होने का नेचर। देखो, अगर तुम साइन वेव को ध्यान से देखोगे तो ये कुछ ऐसी होती है ना। इसमें अगर तुम ध्यान दोगे, इसका जो मैग्नीट्यूड है वो अचानक से चेंज नहीं हो रहा। मतलब यहाँ पे इसका मैग्नीट्यूड 0 है, बिल्कुल मान लो यहाँ से बिल्कुल 0 है। ये यहाँ से उठेगा धीरे धीरे, 0 से होगा मान लो यहाँ पे 1 वोल्ट, 2 वोल्ट, 3 वोल्ट, ऐसे धीरे धीरे उठेगा और यहाँ पे अपने मैक्सिमम पे जाएगा। मान लो चला गया यहाँ पे 230 वोल्ट पे, फिर यहाँ से धीरे धीरे गिरेगा, 230 से होगा मान लो 200, फिर होगा 150, फिर होगा यहाँ पे 100 और फिर होगा बाद में 0। यानी कि इसका जो मैग्नीट्यूड है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है और फिर धीरे धीरे घट रहा है। जबकि जो स्क्वायर वेव है इसमें क्या होता है, ये कुछ ऐसी होती है। इसका जो मैग्नीट्यूड है अब तक 0 था, इस पॉइंट पे इसका मैग्नीट्यूड बिल्कुल 0 है और फिर अचानक से यहाँ से 0 से उठा और अपने मैक्सिमम पे चला गया। मान लो इसका मैक्सिमम भी है 230 वोल्ट। मतलब अभी बिल्कुल 0 था और फिर तुरंत एकदम यहाँ पे 230 हो गया, उसके बाद एकदम तुरंत यहाँ पे 230 पे फ्लैट हो गया। मतलब यहाँ से यहाँ तक चलेगा 230 वोल्ट और फिर तुरंत एकदम यहाँ से 230 से 0 हो गया। जबकि साइन वेव में जो वैल्यू है वो धीरे धीरे बढ़ रही है, बहुत ही धीरे धीरे, और यहाँ पे तुरंत अचानक से बढ़ रही है। ये बिल्कुल ऐसा ही है, मान लो तुम्हें एक 10 मीटर ऊंचे ऐसे पहाड़ पे चढ़ना है, ठीक है, और ऐसे ही तुम्हें 10 मीटर ऊंची दीवार पे चढ़ना है। तो किस पे चढ़ना ज़्यादा आसान है? सीधी सी बात है, इस पहाड़ पे चढ़ना ज़्यादा आसान है। जबकि इनकी ऊंचाई बिल्कुल बराबर है, लेकिन इस पे चढ़ना आसान है। क्यों? क्योंकि इसकी जो ऊंचाई है वो अचानक से नहीं बढ़ी, वो धीरे धीरे करके बढ़ी और तुम इस पर आसानी से चढ़ सकते हो। लेकिन अगर तुम सीधा इस दीवार पे चढ़ोगे तो यहाँ पे ऊंचाई बिल्कुल 0 थी और फिर अचानक से यहाँ पे सीधा 10 मीटर हो गई। तो इस दीवार पे चढ़ना थोड़ा मुश्किल है, जबकि इस पहाड़ पे चढ़ना बहुत ही आसान। तो जब हम अपनी मशीन्स को साइन वेव देते हैं तो उनको मौका मिल जाता है खुद को अलाइन करने का। मतलब यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड है वो तुरंत नहीं बढ़ रहा, वो धीरे धीरे बढ़ रहा है, जिससे जो पत्तियाँ हैं वे भी धीरे धीरे मैग्नेटाइज हो रही हैं और धीरे धीरे ही वाइब्रेट कर रही है। जबकि यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड तुरंत बढ़ रहा है तो इन पत्तियों पे ज़्यादा फोर्स लग रहा है, जिसकी वजह से ये ज़्यादा वाइब्रेट कर रही है। यहाँ पे ठीक ऐसा समझो, मान लो ये पत्ती है और तुमने इसको दिया है साइन वेव तुम्हारी मशीन को, तो यहाँ पे होगा ये साइन वेव धीरे धीरे बढ़ेगी, तो ये धीरे धीरे इसको ऐसे खींचेगी, फिर धीरे धीरे घटेगी और इसको धीरे धीरे छोड़ेगी। जबकि स्क्वायर वेव में क्या है, जैसे ही स्क्वायर वेव शुरू हुई ये तुरंत इसको खींच देगी और फिर यहाँ पे तुरंत 0 तुरंत छोड़ देगी। तो इससे तुम खुद सोच के देखो, अगर पत्ती ऐसे वाइब्रेट हो रही है तो वो ज़्यादा आवाज़ करेगी, या फिर जब ऐसे वाइब्रेट हो रही है तो ज़्यादा आवाज़ करेगी। इसी वजह से जो स्क्वायर वेव है इसमें हमारी मशीन ज़्यादा कंपन करती है, ज़्यादा आवाज़ करती है। वैसे अब इन्वर्टर के डिज़ाइन में काफ़ी इंप्रूवमेंट हो चुकी है। उसके अंदर हम फिल्टर लगाते हैं और फिल्टर क्या करता है, जो स्क्वायर वेव है उसको कन्वर्ट कर देता है साइन वेव में। तो ऐसे इन्वर्टर 3 प्रकार के आते हैं। एक तो है तुम्हारा स्क्वायर वेव का, एक है तुम्हारा साइन वेव का, और एक है तुम्हारा प्योर साइन वेव का। इसमें जो सबसे बेस्ट है वो है प्योर साइन वेव। वो ठीक ऐसे ही आउटपुट देता है जैसे कि हमारे घर में जो नॉर्मल बिजली है वो आती है। जबकि स्क्वायर वेव तुम्हें मालूम है कैसा होता है, वो कुछ ऐसा होता है। हालांकि इसके अलावा मॉडिफाइड स्क्वायर वेव भी होती है, लेकिन वो भी स्क्वायर वेव जैसी ही होती है। इसके अलावा जो साइन वेव है वो कुछ ऐसा होता है, मतलब उसके अंदर कुछ ऐसा, मतलब ये दिखता तो साइन वेव जैसा है, लेकिन इसके अंदर बहुत सारी स्क्वायर वेव्स होती हैं छोटी छोटी, जो कि इस साइन वेव जैसी, मतलब इसको ऐसे अलाइन कर देती हैं। तुम देख सकते हो ये बिल्कुल प्योर साइन वेव है और ये है तुम्हारी साइन वेव। इसके अंदर छोटे छोटे से, बहुत ही छोटे छोटे से स्क्वायर वेव्स होते हैं ऐसे। तो ये 3 तरह के इन्वर्टर होते हैं। इनमें सबसे बेस्ट है तुम्हारा प्योर साइन वेव वाला इन्वर्टर। तो अगर इस आवाज़ से तुम पूरी तरह से छुटकारा पाना चाहते हो तो उसमें सबसे बेस्ट है तुम्हारा प्योर साइन वेव वाला इन्वर्टर। हालांकि ये थोड़ा महंगा आता है, लेकिन ये बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करता।